आप वाइल्ड में आज़ाद कर देते हैं और वाइल्ड के जो बर्ड हैं उसको नोच खाते हैं और उसको चीर फाड़ देते हैं और वो भूखा तड़प तड़प के मर जाता है। हम फुल्ली कंडेम करते हैं ऐसी एक्सरसाइज के ऊपर, हम एहतजाज करते हैं, हम अपने प्रोटेस्ट शेयर कराते हैं तमाम मीडिया के ऊपर कि इस किस्म की एक्सरसाइज ना की जाए। और गवर्नमेंट की सतह पर हम मिनिस्टर लेवल पे भी जाएंगे और ये कहेंगे कि इस किस्म के लोग जो अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए सैकड़ों परिंदों की जान लेते हैं, पॉपुलैरिटी के लिए तमाशाई बना के उनको जंगलों में छोड़ते हैं, ये बिल्कुल गलत अमल है। इससे इकोसिस्टम भी डिस्टर्ब होता है। हमारे ज़ुएब भाई, हमारे मुर्तज़ा अब्बासी और बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर एहतजाज दर्ज कराया है और हम इसके ख़िलाफ़ कोर्ट में जाएंगे और उसके ख़िलाफ़ शदीद एक्शन लेंगे। शुक्रिया।